हेलो दोस्तों, अपने पास एक इंजन आया रहा जिसकी रिंग पिस्टन डली है दोनों के दोनों 6 के 6। सॉरी, इसका पूरा काम करना है। जे अपनी फिंगरिंग लगे लगाए भी कर सकते हैं अपन। इसके लिए अपना इंजन मिस्त्री अलग से है, दिलबाग सिंह सरदार। प्रीत गाड़ी का इंजन है ये भी। प्रीत गाड़ी में ज़्यादा समस्या आ रही है।